आप लोग तो देखे होंगे कि खांसी का दवा हमेशा मीठा होता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि हमेशा ये मीठा क्यों होता है, आपका आंसर होगा कि ये टेस्ट देने के लिए हमेशा मीठा होता है। पर इसका रीज़न ये नहीं है। मीठा इसलिए होता है कि ये वायरसों को अट्रैक्ट करता है गले में आने से, जिसकी वजह से इसमें मिले हुए केमिकल से वायरस मर जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा खांसी ठीक हो जाता है और कफ से हम लोग को राहत मिलती है। ऐसे ही वीडियो के लिए फिर स्मिथ को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।